ला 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 ला, ओह देखो छोटू के पास और मोटू के पास कितना सारा गड्डी है। अरे चलो कैसे मिल गया गाइस, देखता है। वाओ, ये देखो ट्रैक्टर, जेसीबी, ड्रम्पर। वाओ, ये देखो हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन। चलो गाइस कैसे मिलता है, देखो इतना सारा गड्डी। अरे छोटू और मोटू तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो? अरे भैया, हम दोनों यहाँ पे आज मिट्टी को खुदाई करने वाले और उसके बाद ट्रैक्टर डंपर पे लोडिंग करने वाले। अरे मोटू और छोटू तुम दोनों यहाँ पे ट्रैक्टर पे लोडिंग करने वाले? हाँ हाँ भैया, देखो यहाँ पे हमारा ट्रैक्टर और डंपर पे लोडिंग करने वाले मिट्टी को और लेकर जाएंगे। अरे छोटू और मोटू देखो यहाँ पे व्हाइट कलर का कुछ दिख रहा है, लगता है कोई गड्डी छुपा है। अरे भैया कौन सा वाला गड्डी है? अरे देखो छोटू और मोटू, तुम्हारे जेसीबी के पास एक गड्डी छुपा है व्हाइट कलर का। अरे देखो कितना प्यारी लग रहा है, लगता है यहाँ पे मिट्टी के अंदर से छुपा है। वाओ, अरे भैया मुझे भी दिख रहा है, व्हाइट कलर का कोई गड्डी दिख रहा है। अरे भैया कौन सा वाला गड्डी है? जल्दी जल्दी फटाफट बाहर निकालो और मुझे दे दो। हाँ हाँ छोटू और मोटू आप दोनों चिंता मत करो, यहाँ पे सबसे पहले हम जेसीबी को लेकर जाएंगे, उसके बाद हम यहाँ पे खुदाई करने वाले और देखता है क्या मिलता है। हाँ हाँ भैया, सबसे पहले ट्रैक्टर को यहाँ पे रख देता है, उसके बाद हम क्या करने वाले, यहाँ पे छोटू तुम यहाँ पे बैठो और मोटू भी तुम यहाँ पे बैठो छोटू के पास, क्योंकि हम यहाँ पे खुदाई करने वाले और देखता है कौन सा वाला गड्डी मिलता है। अरे भैया कोई बात नहीं, हम दोनों यहाँ पे बैठे बैठे देखता हूँ और क्या मिलता है, और जो भी कुछ मिलेगा हम दोनों को आपस में बांट देना। हाँ छोटू और मोटू देखो यहाँ पे व्हाइट कलर का कोई गड्डी दिख रहा है। वाह, जैसे भी यहाँ पे खुदाई करना स्टार्ट कर दिया गाइस, ये देखो। उसके बाद देखता है कौन सा वाला गड्डी मिलता है। वाह, अरे सच में ये तो कोई गड्डी तो लग रहा है, लेकिन देखता है कौन सा वाला गड्डी है। वाह बहुत बढ़िया गाइस, ये देखो यहाँ पे। ओहो गाइस, ये देखो बाहर निकल कर आ गया। अरे अरे देखो, अरे भैया ये कौन सा वाला गड्डी है? अरे मुझे भी नहीं पता चल रहा है, लेकिन सबसे पहले इसको चला कर देखता है। वाह, ये देखो, ये तो कोई ड्रम्पर वाला गड्डी लग रहा है, छोटा वाला ड्रम्पर गड्डी। वाह कितना प्यारी लग रहा है। अरे देखो भैया, ये गड्डी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया, ये गड्डी मुझे दे दो। अरे छोटू और मोटू तुम दोनों सबसे पहले चुप हो जाओ, क्योंकि सबसे पहले हम गड्डी को चला कर देखता है। अरे भैया एक गड्डी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे रुको रुको छोटू और मोटू, तुम दोनों आपस में क्यों झगड़ा कर रहे हो इस गाड़ी को लेकर? हम क्या करने वाले, यहाँ पे छोटू और मोटू को गाइस देंगे और क्या करने वाले, इसको सबसे पहले चलाकर जो जिसके पास एक गाड़ी जाएगा उसका हो जाएगा। अरे भैया ये देखो मेरे पास आ गया। अरे देखो देखो गाड़ी चलकर यहाँ पे आ गया। अरे भैया एक गाड़ी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया ये मेरा गाड़ी है, मेरे पास आ गया। अरे छोटू और मोटू सबसे पहले तुम दोनों चुप हो जाओ, आपस में झगड़ा मत करो यहाँ पे। देखो और भी हम जेसीबी को लेकर खुदाई करने वाले गाइस, और देखता है कौन सा वाला गड्डी बाहर निकलता है। एक तो गड्डी मिल गया, लेकिन मोटू के पास चला गया और छोटू बोल रहा है गड्डी मुझे दे दो, लेकिन मोटू तो नहीं दिया। अरे कोई बात नहीं छोटू, आप चिंता मत करो, यहाँ पे हम जेसीबी को लेकर और भी मिट्टी को खुदाई करने वाले, उसके बाद देखता है क्या मिलता है, कौन सा वाला गड्डी मिलता है। वाह, ये देखो जेसीबी को लेकर यहाँ पे हम खुदाई करना स्टार्ट कर दिया। वाह, ये देखो येलो कलर का कुछ दिख रहा है, लगता है कोई गड्डी मिल गया। अरे अरे देखो देखो, वाह ये देखो, अरे एक कौन सा वाला गड्डी है? अरे भैया एक कौन सा वाला गड्डी है? अरे देखो देखो छोटू, यहाँ पे देखो कोई लगता है बड़ा वाला गड्डी मिल सकता है। वाह भैया जल्दी जल्दी बाहर निकालो इस गड्डी को और मुझे दे दो। हाँ छोटू आप चिंता मत करो, यहाँ पे देखो लगता है कोई ट्रेन गड्डी बाहर निकल कर आ गया। वाह, ये देखो ये तो सच में एक ट्रेन आ गया। अरे देखो देखो, वाह मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है, इसके अंदर से ट्रेन भी मिल सकता है। वाह येलो कलर का बहुत प्यारी लग रहा है। अरे भैया ये ट्रेन मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे रुको रुको छोटू और मोटू तुम दोनों आपस में झगड़ा मत करो। अरे भैया ये ट्रेन सबसे पहले मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया एक गड्डी मुझे दे दो। अरे रुको रुको छोटू और मोटू तुम दोनों आपस में झगड़ा मत करो, यहाँ पे हम ट्रेन को सबसे पहले चला कर देख लिया, उसके बाद वाह ये देखो, ये लो छोटू तुम इस ट्रेन गड्डी को रख लो, क्योंकि मोटू को सबसे पहले गड्डी दिया, इसीलिए हम यहाँ पे छोटू को दे देंगे। अरे छोटू तुम रख लो इस गाड़ी को। अरे थैंक यू भैया थैंक यू। अरे भैया मुझे भी एक ट्रेन गाड़ी दे दो। अरे रुको रुको मोटू, और भी हम जेसीबी को लेकर खुदाई करने वाले, उसके बाद जो भी कुछ मिलेगा तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा। अरे अरे देखो गाइस जेसीबी यहाँ पे खुदाई कर रहा है, उसके बाद देखता है कौन सा वाला गाड़ी बाहर निकलता है। वाह ये देखो, और ड्रम्पर पे लोडिंग भी हो रहा है, एक एक करके सब भी ड्रम्पर गड्डी को हम लोडिंग करने वाले, उसके बाद लेकर जाएंगे छोटू और मोटू को, ड्रम्पर गाड़ी को फुल लोडिंग कर देता है। वाह ये देखो दो गाड़ी मिल गया। वाह ये देखो छोटू और मोटू देखो यहाँ पे और एक गड्डी बाहर निकल कर आ गया।
अरे भैया ये गाड़ी मुझे दे दो, इस बार इस गाड़ी को मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो, ये मेरा गाड़ी है। अरे नहीं नहीं भैया ये गाड़ी मुझे दो। अरे रुको रुको, सबसे पहले मोटू और छोटू तुम दोनों आपस में झगड़ा मत करो। इसको हम सबसे पहले चला कर देखता है, बाहर निकलता है, उसके बाद तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा। अरे गाइस देखो, वाह ये देखो, वाह बहुत बड़े गाइस, ये देखो ये तो कोई ट्रक वाला जेसीबी मिल गया। अरे अरे देखो देखो, इसका पीछे वाला बकेट नहीं है। अरे अरे कोई बात नहीं भैया, एक गाड़ी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। अरे रुको रुको, छोटू और मोटू आपस में झगड़ा कर रहे हो। अरे कोई बात नहीं, ये गाड़ी मोटू को दे दिया। अरे थैंक यू भैया, थैंक यू, उस गाड़ी देने के लिए थैंक यू। अरे नहीं नहीं भैया एक गाड़ी मुझे दे दो। अरे रुको रुको छोटू, इस बार हम जेसीबी को लेकर खुदाई करने वाले, उसके बाद जो भी कुछ मिलेगा सबसे पहले मैं तुमको दूंगा। गाइस आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो इसी तरह नया नया इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। गाइस देखो यहाँ पे जेसीबी खुदाई कर रहा है और मिट्टी को, और ड्रम्पर पे लोडिंग भी कर रहा है। वाह ये देखो, लगता है और भी गड्डी मिल सकता है। अरे अरे देखो देखो छोटू और मोटू, देखो यहाँ पे ऑरेंज कलर का कुछ दिख रहा है, लगता है कोई गड्डी मिल गया। अरे भैया ये कौन सा वाला गड्डी है, जल्दी जल्दी इसको बाहर निकालो। अरे भैया इसको जल्दी जल्दी बाहर निकालो। हाँ छोटू और मोटू देखो, यहाँ पे कोई गड्डी दिख रहा है ऑरेंज कलर का, लगता है कोई बड़ा वाला गड्डी हो सकता है। अरे भैया ये कौन सा वाला गड्डी है, जल्दी जल्दी इसको बाहर निकालो। वाह ये देखो गाइस, ये तो हेलीकॉप्टर मिल गया। अरे अरे देखो देखो, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है, हेलीकॉप्टर गाड़ी भी मिल गई यहाँ पे। अरे अरे देखो, वाह ये देखो, और सबसे पहले इसको चला कर देखता है, उसके बाद छोटू और मोटू को दे देंगे। अरे भैया ये हेलीकॉप्टर मुझे दे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। अरे रुको रुको, छोटू और मोटू आपस में दोनों झगड़ा मत करो। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मोटू के पास 2 गाड़ी दिया, इसीलिए हम इस बार क्या करने वाले, यहाँ पे छोटू को दे देंगे, क्योंकि छोटू को 1 गाड़ी है, इसीलिए हम छोटू को देने वाले। गाइस ये लो छोटू, तुम यहाँ पे रख लो। अरे थैंक यू भैया थैंक यू, मुझे ट्रेन और हेलीकॉप्टर मिल गया। अरे देख मोटू देख, तेरे पास छोटा छोटा गाड़ी है, लेकिन मेरे पास हेलीकॉप्टर ट्रेन गाड़ी है। अरे नहीं नहीं भैया ये मुझे भी गाड़ी दे दो, क्योंकि छोटू बोल रहा है मेरे पास गाड़ी नहीं है, इसीलिए मुझे दे दो गाड़ी। अरे रुको रुको मोटू, यहाँ पे हम और भी मिट्टी को खुदाई करने वाले, उसके बाद देखता है कौन सा वाला गाड़ी मिलता है, और जो भी कुछ मिलेगा तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा, छोटू और मोटू। देखो वाह ये देखो, ड्रम्पर तो ऊपर की तरफ से उड़ रहा है। वाह बहुत बड़े गाइस, ये देखो इसको हम जल्दी जल्दी बाहर निकालता है। ओहो गाइस ये देखो, यहाँ पे एक छोटा वाला ट्रक वाला डंपर मिल गया। अरे भैया ये कौन सा वाला ट्रक डंपर है। अरे देखो, वाह ये तो डंपर गाड़ी मिल गया। अरे मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है, इस मिट्टी के अंदर से डंपर गाड़ी भी मिल सकता है। अरे भैया ये गाड़ी मुझे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे रुको रुको, ये लो मोटू तुम रख लो, क्योंकि तुम्हारे पास 2 गाड़ी है, इसीलिए हम इस बार तुमको दे दिया। अरे देखो देखो, अरे भैया और भी गाड़ी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं मोटू, इस बार हम जो भी कुछ मिलेगा सबसे पहले हम छोटू को देने वाले, क्योंकि छोटू के पास 2 गाड़ी है, इसीलिए हम छोटू को दे देंगे, क्योंकि तुम्हारे पास तीनों गाड़ी हो गया। अरे भैया देखो, यहाँ पे और भी जेसीबी को लेकर खुदाई करो, उसके बाद देखो क्या मिलता है, और जो भी कुछ मिलेगा हम दोनों को आपस में बांट देना। हाँ हाँ मोटू भाई और छोटू भाई आप चिंता मत करो, यहाँ पे देखो और भी एरोप्लेन मिल गया। अरे अरे देखो गाइस, वाह व्हाइट एंड ग्रीन कलर का एरोप्लेन मिल गया। अरे देखो देखो, वाह ये देखो, और एक सुपर गाड़ी बाहर निकल कर आ गया। अरे मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है, इस मिट्टी के अंदर से इतना सारा गाड़ी कहाँ से आ रहा है, कौन छुपा कर चला गया। अरे भैया थैंक यू भैया थैंक यू, आपके वजह से मेरा इतना सारा गाड़ी मिल गया। अरे देखो देखो, अरे देखो मोटू भाई, यहाँ पे तुम्हारे पास तो गाड़ी भी नहीं है। अरे भैया ये क्या कर दिया, सभी गाड़ी छोटू को दे दिया, एक गाड़ी भी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मेरा सब गाड़ी है, इसीलिए मैं मोटू को नहीं दूंगा। अरे देखो ड्रम्पर भी जा रहा है। गाइस आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, मिलता नहीं धमाकेदार वीडियो के साथ। थैंक यू, बाय बाय।